तो हेलो दोस्तों, आप सब कैसे हैं। हमारे यूट्यूब चैनल में आप नया हो तो सब्सक्राइब एक लाइक ठोक देना। तो आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। वही से मैं फ्री फायर खेलता था, अब छोड़ दिया। अब बताना जिसको भी 5,000 का डायमंड चाहिए, नीचे कमेंट बॉक्स में उसका आईडी का पासवर्ड और नंबर दे देना, तो मैं उसको 5,000 उसके अकाउंट में ट्रांसफर दूंगा। तो भाई जिसको डायमंड चाहिए नीचे तो पता ही होगा, फेसबुक का पासवर्ड और नंबर छोड़ देना। 5,000 डायमंड आपको मिल जाएंगे सही सलामत। भैया हम आईडी फेक नहीं करते, आपको 5,000 डायमंड मिल जाएगा। तो एक लाइक और सब्सक्राइब कर देना। तो आगे का गाना आप सब देख लेना, बहुत मज़ेदार होने वाली है ये सीन। तो बताना है गाना कैसा रहा। आपको तो पता है ये हमारा सिद्धांत भाई है। वाह भाई क्या स्टाइल है, क्या अंदाज है उनका। मान इतना अमीर लड़का, ओ भाई साहब इतना अमीर लड़का इतनी गरीब लड़की को क्या करता है, पता भी कितना पहनता है। वाह भाई क्या जमाना आ गया। ये था उसके फैन बन गया। क्या कहना है, आज के ज़माने के लड़कों को तो फटा लड़की पसंद आती है भाई। ये बात तो हमारे दिल में ही रहनी चाहिए। भाई ये थोड़ा रोमांटिक गाना शुरू हो गया, बहुत मज़ेदार रहा। वाह वाह भाई वाह, एक लड़के को चोट लगी है, लड़की तो उसको खोल के ही देख रहा है। भाई यार आपको चोट लग जाए तो, एक बंदी आपका हाथ कट जाए तो वो बैंडेज निकालना चाहिए। कमेंट सेक्शन में बता देना। गाना अच्छा रहा तो सब्सक्राइब ना करना।